Hello friends and welcome to the Exams Made Simple, and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 6th of May 2019. So, 6 May 2019 ka news analysis dekhte hain. Before we start, these are the questions for you today. First question is regarding Rin Mutiny. What is this Rin Mutiny? Kya hai Rin Mutiny? Aur kaun-kaun se ships involved the, kahan-kahan the, kaun se log the jinhone isko stop kiya, ye sari cheeze aap batayenge. Second question is Cabinet Committee on Security kya hoti hai and who heads it? What is Cabinet Committee on Security and who heads this committee? Very important question. Again, saal bhar news mein raha hai, zarur poocha jayega. Question number 3, what is Drupad? Drupad kya hota hai, kis tarike ka hai and kis se related hai? To ye batayega. And fourth question is Star Topography was in which temple architecture style? Kahan ke style mein star topography milti hai? Kahan ke temples mein star topography milti hai? So these are the 4 questions for you today. Please do try to answer these questions in the comment section below. And friends, those who want to get the current affairs PDF, तो हमने अप्रैल का भी अलग से separate हिंदू और PIB दोनों upload कर दिया है. आप ले सकते हैं. अप्रैल month का भी uploaded है. उसके पहले का भी आप ले सकते हैं. So that is it. And you can find the links given in the description and comment section. वहाँ से आप PDF ले सकते हैं. Now let's start with the news analysis. The front page की जो पहली खबर है वो है Odisha struggles to put life back on track. तो Odisha में आप सबको पता है cyclone Fani ने landfall किया. Landfall के बारे में पहले ही बता चुका हूँ कि जब eye of the cyclone meets the land, जब eye of the cyclone shoreline coastline को meet करती है, उसको बोलते हैं हम landfall. Landfall के बाद मैंने आपको बताया कि energy कम होने लगती है, but ये suddenly नहीं होता. उसके पहले बहुत ज़्यादा नुकसान cyclone कर देता है. Suddenly नहीं होता है, ये याद रखिएगा. But energy lose करता है, क्यों? क्योंकि जो energy है tropical cyclone की वो पानी से ही मिलती है उसको, एंड जैसे वो लैंड पे आता है तो पानी जो उसका सोर्स है वो कट ऑफ हो जाता है, इसलिए एनर्जी डिक्रीज होना शुरू हो जाती है ना. लैंडफॉल क्या होता है कि जब साइक्लोन की आई जो होती है वो कोस्ट लाइन से मीट करती है, यानी कि लैंड से जब मीट करती है उसको बोलते हैं अपन लैंडफॉल होना. ओके, सो ये आप याद रखिएगा सारे डेफिनेशन और टर्म्स. उसके अलावा मैंने आपको नाम बताए हैं साइक्लोन्स के अलग अलग, जैसे जापान में टाइफून, अमेरिका में हरिकेन बोलते हैं, अपने इंडियन साइड में ट्रॉपिकल साइक्लोन ही बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया में इसको वाइली बोलते हैं. ओके, तो दीज आर द सम नेम्स गिवन टू द ट्रॉपिकल साइक्लोन्स. ट्रॉपिकल साइक्लोन्स की कंडीशन मैंने आपको बताई थी कि 27 डिग्री तक का टेम्परेचर चाहिए, 30 डिग्री नॉर्थ 30 डिग्री साउथ के का जो एरिया है वहां पे ये पाए जाते हैं. ओके, थोड़ा बहुत ये सारी कंडीशंस भी आपको याद रखना. देयर शुड बी अ पहले एक लो प्रेशर एरिया होना चाहिए था ऑलरेडी, है ना. देयर शुड बी अ लो प्रेशर एरिया आल्सो. तो ये सारे जो कंडीशंस हैं उनको जरूर याद रखिएगा. इनमें से कुछ भी ऑप्शन में आपके आ सकता है, एग्जाम में इंपॉर्टेंट है. तो आई होप आपको क्लैरिटी आ गई. जल्दी जल्दी मैं सारी चीज रिवाइज करने की कोशिश करता हूँ ताकि आपका डेली रिविजन होता रहेगा तो आपको याद भी ज्यादा रहेगा, है ना. So let's move to the next pages. आगे की तरफ move करते हैं. यहाँ पे a helping hand in the time of natural calamities. यहाँ पे जो हम बात करेंगे वो GDRF की बात कर रहे हैं. GDRF stands for Ganjam District Disaster Response Forum. याद रखिएगा, ये उड़ीसा में है, गंजम District Disaster Response Forum. और 2015 से basically इन्होंने बहुत ज़्यादा operation अपना start किया. It's a joint front of 47 NGOs. Joint front of 47 NGOs. They continue to be a major relief force during the natural calamity like this recent cyclone Fani. तो गंजम District Disaster Response Forum GDRF याद रखेगा. ये कोई government based नहीं है, जैसे UPSC का आपको confuse करने के लिए बोल देगा GDRF is basically a government forum. तो government का नहीं है, non governmental NGOs का forum है. Joint front of 47 NGOs का forum है and they are doing great relief work during the cyclone Fani. Okay. एंड उड़ीसा में, उड़ीसा के लिए कल किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि प्रे फॉर द विक्टिम्स ऑफ उड़ीसा एंड प्रे करिए कि वहाँ पे ये रिसीड हो जाए. तो बिल्कुल, वी आर ऑल आर प्रेइंग. कोई रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, वी ऑल आर प्रेइंग. और हम सभी ये चाहते हैं कि किसी भी स्टेट में, इंडिया के तो किसी भी स्टेट में ऐसी कोई कैलेमिटी ना हो. वी ऑल वॉन्ट दैट, है ना. तो आपको बिल्कुल ऐसा का सोचने की जरूरत नहीं कि वी आर नॉट प्रेइंग, वी आर प्रेइंग फॉर. देखो, पढ़ाई करना अलग बात है, हम पढ़ रहे हैं क्योंकि हमको जानना जरूरी है. आप ये मत सोचिए कि वी आर नॉट एम्पैथेटिक टुवर्ड्स दीज थिंग्स. वी आर एम्पैथेटिक टुवर्ड्स दीज थिंग, बट अल्टीमेटली वी आर एट प्रेजेंट स्टेज, वी आर स्टूडेंट्स. हम स्टूडेंट्स, हमको क्वेश्चंस भी देखने हैं, हमको ये भी देखना है कि कौन सी चीज एग्जाम में आएगी कौन सी नहीं आएगी. सो वी आर फ्रॉम दैट पॉइंट ऑफ व्यू मैं जरूर कोशिश करता हूँ कि आपको बताऊँ, लेकिन वी आर एम्पैथेटिक. हमको भी उतना ही लगता है कि किसी भी स्टेट में इस तरह की नहीं होनी चाहिए, चाहे केरला हो, चाहे जम्मू कश्मीर हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट हो, चाहे उड़ीसा हो, कहीं पे भी ऐसी कोई चीज नहीं होनी चाहिए जिससे कि लोगों को नुकसान हो, जिससे उनकी जान या माल दोनों को नुकसान हो. कोई चीज ऐसी नहीं होनी चाहिए. सो वी ऑल आर प्रेइंग. एंड जिसने भी वो मैसेज या कमेंट किया था, आई रियली होप कि आप अपने घर वालों से जल्दी जल्दी बात कर सकें एंड
we all pray for the safety and security of those persons. Okay, so don't worry and everything will be all right. Now let's move to the next pages. Aage ki taraf move karte hain, kya important news hai. So let's move ki dekhte hain kya news hum. Ye to election, dekho election chal raha hai jab tak, tab tak to bahut sari cheeze election ki aayengi. तेलंगाना एड्रेसेस मैटरनल मॉर्टेलिटी. अब तेलंगाना का एग्जांपल यहाँ पे दिया है, मैटरनल मॉर्टेलिटी को उन्होंने बहुत कम किया है. अब पहले एग्जांपल देखते हैं इंडिया का. तो मैटरनल मॉर्टेलिटी अगर इंडिया की देखें 2014 से 2016 के बीच में, तो एमएमआर जो इंडिया में रहा है वो 130 पर 1 लाख लाइव बर्थ रहा है. ओके, 130 पर 1 लाख लाइव बर्थ. अब ये चीज याद रखेगा कि जो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट होता है वो पर 1 लाख होता है. ओके, जैसे बाकी आप चीजें देखेंगे बर्थ रेट डेथ रेट ऐसा, वो पर 1000 रहेगा, लेकिन मैटरनल मॉर्टेलिटी जो रेट रहता है वो पर लाख रहता है, पर लाख. ओके, तो ये याद रखेगा कि इंडिया की जो एमएमआर थी 2014-16 के बीच में वो 130 पर 1 लाख थी, और तेलंगाना की अगर देखें तो वो 81 पर 1 लाख थी. ये फिफ्थ लोएस्ट था इंडिया का. यहाँ पे हम फर्स्ट लोएस्ट की बात नहीं कर रहे, फर्स्ट लोएस्ट केरला का था जहाँ 46 था पर 1 लाख, फिर उसका उसके बाद महाराष्ट्र का था 61 पर लाख, बट तेलंगाना का था 81 पर लाख. वो भी अपने आप में एक अचीवमेंट है, फिफ्थ लोएस्ट है कंट्री का. अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया है उन्होंने, क्या इंपॉर्टेंट चीज की है. यहाँ पे तेलंगाना में 18 मंथ का मिडवाइफरी नर्स प्रैक्टिशनर डिप्लोमा कोर्स कंप्लीट हुआ है. मिडवाइफरी नर्स प्रैक्टिशनर डिप्लोमा, 18 मंथ मिडवाइफरी नर्स प्रैक्टिशनर डिप्लोमा. ये जो कोर्स है इसको फंड किसने किया है, सेंट्रल गवर्नमेंट थ्रू नेशनल हेल्थ मिशन. तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसको नेशनल हेल्थ मिशन के थ्रू फंडिंग की है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने फंडिंग की है नेशनल हेल्थ मिशन के थ्रू. इंप्लीमेंट किसने किया है, गवर्नमेंट ऑफ तेलंगाना ने इन कोलैबोरेशन विद द फर्नांडिस हॉस्पिटल एंड यूनिसेफ, यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड. ओके, यूनिसेफ के साथ मिलकर तेलंगाना गवर्नमेंट ने इसको इंप्लीमेंट किया. तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है रिगार्डिंग दिस 18 मंथ मिडवाइफरी नर्स प्रैक्टिशनर डिप्लोमा. या मेंस में अगर क्वेश्चन आता है कि आपको एमएमआर घटाने के लिए क्या करना चाहिए, तो वहां पे आप केस स्टडी के रूप में तेलंगाना का एग्जांपल दे सकते हैं, है ना. तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम थी इसलिए मैंने इसको बताया आपको. आगे याद रखिए, तेलंगाना इज द फर्स्ट स्टेट टू हैव सर्टिफाइड मिडवाइफ्स. ओके, अगर आपसे कोई पूछे कि विच इज द फर्स्ट स्टेट टू हैव सर्टिफाइड मिडवाइफ, तो आपने देख ही लिया कि 18 मंथ का मिडवाइफरी नर्स प्रैक्टिशनर कोर्स हो रहा है यहाँ पे. तो तेलंगाना इज द फर्स्ट स्टेट टू हैव सर्टिफाइड मिडवाइफ. तो काफी इंपॉर्टेंट न्यूज थी, आई होप आपको क्लैरिटी आ गई होगी. हैवी सिक्योरिटी फॉर चंदनोत्सवम, चंदनोत्सवम एट सिम्हाचलम टेम्पल इन आंध्र प्रदेश. तो चंदनोत्सवम नाम का एक प्रोग्राम होता है, कहाँ पे होता है, सिम्हाचलम के लॉर्ड वाराह लक्ष्मी नरसिम्ह स्वामी टेम्पल में. लॉर्ड वाराह लक्ष्मी नरसिम्ह स्वामी टेम्पल कहाँ पर है, सिम्हाचलम में है, सिम्हाचलम टेम्पल में है. और कहाँ पर है ये, आंध्र प्रदेश में. चंदनोत्सवम होता है कहाँ पे, सिम्हाचलम टेम्पल इन आंध्र प्रदेश. और एक्चुअल टेम्पल का नाम क्या है, वहां पे कौन सी डीटी है, लॉर्ड वाराह लक्ष्मी नरसिम्ह स्वामी. ओके, लॉर्ड वाराह लक्ष्मी नरसिम्ह स्वामी. तो ये आप चीजें याद रखिएगा, दीज आर इंपॉर्टेंट पॉइंट रिगार्डिंग दिस न्यूज आइटम. आई होप आपको क्लैरिटी आ गई होगी. लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेजेस. पुरी टेम्पल प्रिसिंक्ट डैमेज्ड. यहाँ पे डैमेज के बारे में लिखा हुआ है कि क्या क्या डैमेज हुआ है. तो पुरी टेम्पल, जगन्नाथ पुरी टेम्पल आप सबको पता है उड़ीसा में है, और वहां पे लॉयंस गेट है, और या फिर उसको जय विजय द्वार बोलते हैं. देयर इज अ जय विजय द्वार नोन इन देयर. टेम्पल का मेन एंट्रेंस जो है वो है जय विजय द्वार, वो थोड़ा सा डिस्टॉर्ट हुआ है. तो याद रखिएगा जय विजय द्वार, अगर आपसे कोई पूछे कि किस टेम्पल का एंट्री गेट है, तो वो मेन एंट्रेंस है जगन्नाथपुरी टेम्पल का जय विजय द्वार. वहां पे कल्पबात भी है, कल्पबाता या कल्पबात, अ ह्यूज बैनियन ट्री रिवर्ड एज अ विश फुलफिलमेंट ट्री, मतलब आपकी कामना पूरी करने वाला ट्री बोलते हैं, कल्पबात बोलते हैं, कल्पबात. ये एक बैनियन ट्री था, बरगद का पेड़ था जो कि आपका जगन्नाथपुरी में ही था, एंड इट हैज ऑल्सो बीन ब्रोकन. तो ये भी इसका भी नुकसान हुआ है. देन हम सी एफ टी आर आई की बात की, हमने ऑलरेडी हमने की हुई है सी एफ टी आर आई. सी एफ टी आर आई का फुल फॉर्म क्या है, सेंट्रल फूड टेक्नोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट. सेंट्रल फूड टेक्नोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये सी एस आई आर का एक लेबोरेटरी है, सी एस आई आर फूड लेबोरेटरी. और यहाँ ये मैसूर बेस्ड है. ओके, मैसूर कर्नाटका बेस्ड है, और ये कब बना था, ये 1950 से बना था, इट वाज फाउंड इन 1950. ओके, तो ये यहाँ पे फूड सप्लाई कर रहा है. ओके, तो याद रखिएगा मैसूर बेस्ड है कर्नाटका, एंड 1950 में ये बना था सी एफ टी आर आई, सेंट्रल फूड टेक्नोलॉजिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट. ये यहाँ पे फूड सप्लाई कर रहा है, सो दैट इज
इंपॉर्टेंट पॉइंट, एंटी डंपिंग। अब यहाँ पे बहुत मजेदार, आपको मजा आएगा इस न्यूज आइटम में, क्योंकि यहाँ पे अलग अलग ब्रेक करके मैंने दो तीन कंसेप्ट समझा दिए हैं। एंटी डंपिंग ड्यूटी पुट ऑन सैकरीन, सैकरीन पे हमने एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई है। सबसे पहले हम देखते हैं व्हाट इज डंपिंग। तो इफ अ कंपनी एक्सपोर्ट्स अ प्रोडक्ट एट अ प्राइस लोअर देन द प्राइस इट नॉर्मली चार्जेस, सपोज मान लो सैकरीन का एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज सैकरीन, हम जस्ट फॉर एग्जाम्पल सैकरीन को पहले मान लो कोई कंपनी 50 रुपए में बेचती थी, नॉर्मल प्राइस था उसका 50 रुपए, ओके। बट नाउ वो कंपनी क्या कर रही है, उसके पास बहुत सारा सैकरीन आ गया, बहुत सारा प्रोड्यूस कर दिया उन्होंने सैकरीन। तो अब वो क्या करेंगे, खुद के प्रोडक्ट को बेचने के लिए मान लो वो 20 रुपए में बेचने लगे। तो व्हाट दे आर डूइंग इज दैट दे आर एक्सपोर्टिंग अ प्रोडक्ट एट अ प्राइस लोअर देन द प्राइस दे विल नॉर्मली चार्ज। नॉर्मली दे वुड हैव चार्ज्ड ₹50 फॉर एक्सपोर्ट, नाउ दे आर चार्जिंग ₹20 फॉर एक्सपोर्ट। तो क्या कर रहे हैं, वो घटे हुए प्राइस पे एक्सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब क्या होगा कि हमारी जो डोमेस्टिक कंट्री है, हमारी कंट्री में जब वो ये चीज करेंगे, ट्राई करेंगे, मतलब सपोज ये सैकरीन चाइना से आ रहा है, तो चाइना से आने वाला सैकरीन जो पहले 50 रुपए में आना चाहिए था वो 20 रुपए में आएगा अगर, तो हमारी कंट्री में आके वो सस्ता दिखेगा, तो लोग वो वाला सैकरीन ज्यादा खरीदेंगे जो चाइना का आ रहा है, और यहाँ का जो लोकल सैकरीन है वो नहीं बिकेगा। तो वॉट दे आर एक्चुअली डूइंग इज दैट दे आर डंपिंग देयर प्रोडक्ट। वॉट दे आर डूइंग, दे आर डंपिंग देयर प्रोडक्ट। क्यों? क्योंकि वो नॉर्मल जो चार्ज लेते उससे कम चार्ज पे उसको प्रोडक्ट को बेचना चाहते हैं, इसका मतलब वो डंप करना चाहते हैं हमारी कंट्री में प्रोडक्ट। तो ऐसे केसेस में हमारी डोमेस्टिक कंट्री क्या करे, वॉट इज द रेमेडी फॉर दिस थिंग। तो रेमेडी है एंटी डंपिंग ड्यूटी। हमारी कंट्री के पास पावर है कि हम एक टैरिफ लगा सकते हैं उस प्रोडक्ट के ऊपर। We can impose a tariff on the imports. Okay, हम एक impose कर सकते हैं tariff on the import of that product. Suppose अब saccharin आ रहा था 20 रुपए में, तो हमने उसमें extra tariff 30 रुपए का लगा दिया, ताकि वो product जो है वो normal price पे वापस आ जाए, हमारी country में फिर से वो 50 रुपए की price पे आ जाए। तो anti-dumping duty basically वो protectionist tariff होता है जो domestic government impose करती है on the foreign import, जब उसको ये लगता है कि जो price है वो fair market value से कम है। अब इसी की जैसे एक और ड्यूटी होती है, उसको हम बोलते हैं काउंटरवेलिंग ड्यूटी। तो लोग बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि एंटी डंपिंग ड्यूटी में और काउंटरवेलिंग ड्यूटी में क्या डिफरेंस है, क्या वो सेम है? बिल्कुल सेम नहीं है। डंपिंग ड्यूटी हमने देखा, एंटी डंपिंग ड्यूटी डंपिंग ऑफ प्रोडक्ट के केस में होती है। डंपिंग मतलब जब वो प्राइस कम करके बेचे, लेकिन काउंटरवेलिंग ड्यूटी में तब होता है जब वो सब्सिडी उस कंट्री में प्रोवाइड हो रही हो। सपोज दूसरी कंट्री में बहुत ज्यादा सब्सिडी प्रोवाइड हो रही है, एक्सपोर्ट सब्सिडी, जिसके कारण की प्रोडक्ट्स का प्राइस घट रहा है, तो ऐसे केसेस में जो ड्यूटी लगेगी वो काउंटरवेलिंग ड्यूटी कहलाएगी। इसको एंटी सब्सिडी ड्यूटी भी बोलते हैं, एंटी सब्सिडी ड्यूटी। जब दूसरी कंट्री के प्रोडक्ट्स को सब्सिडी का फायदा मिलता है एक्सपोर्ट में, तब हमारी कंट्री क्या करेगी, लोकल कंपनी कंट्री या डोमेस्टिक कंट्री क्या करेगी, ये एंटी ये काउंटरवेलिंग ड्यूटी लगा देगी। काउंटरवेलिंग ड्यूटी क्या है, एंटी सब्सिडी ड्यूटी है, ओके। और एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या है, एंटी डंपिंग ड्यूटी क्या है, डंपिंग के अगेंस्ट लगने वाली ड्यूटी है। डंपिंग में सब्सिडी इन्वॉल्व नहीं होती है, डंपिंग में वो कंपनी खुद प्राइस लो करती है, लेकिन जब काउंटरवेलिंग ड्यूटी आती है तो उस कंट्री में उसको बहुत ज्यादा सब्सिडी मिल रही होती है। तो ये आप चीजें याद रखिएगा, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, है ना। तो काफी कुछ समझ में आ गया होगा। इंडिया एंड यूके आर इन टॉक्स टू बिल्ड अ न्यू नेवल सुपर कैरियर। तो क्या है कि कुछ सुपर कैरियर हैं ब्रिटेन में, जिसकी लाइंस में हम जस्ट एक कॉपीकैट सुपर कैरियर इंडिया में ही बनाना चाहते हैं। जैसे कि ब्रिटेन में है एचएमएस क्वीन एलिजाबेथ, ओके, एचएमएस क्वीन एलिजाबेथ वहां पे है, और उसी के लाइन में कॉपीकैट सुपर कैरियर हम भी बनाना चाहते हैं, जिसका नाम रखा जाएगा INS विशाल। INS विशाल बाय 2022, 2022 तक हम INS विशाल को बनाना चाहते हैं, ये याद रखिएगा, है ना। तो ये ब्रिटेन के साथ मिलकर हम करना चाहते हैं। एडिटोरियल्स में आते हैं, सर्वाइविंग फानी पहले देख लेते हैं। सर्वाइविंग फानी बेसिकली साइक्लोन फानी के ऊपर ये आर्टिकल है। एडिटोरियल हाइलाइट्स दैट द मैनेजमेंट ऑफ साइक्लोन फानी हैज इमर्ज्ड एज अ ग्लोबल एग्जांपल ऑफ हाउ टाइमली वेदर अलर्ट्स प्रिपेयर्डनेस एंड इन्फॉर्म्ड पब्लिक पार्टिसिपेशन कैन ड्रामेटिकली रिड्यूस द लॉस ऑफ लाइफ। तो साइक्लोन फानी जो है वो एग्जाम्पल है इस चीज का कि किस तरीके से अगर आप टाइमली वेदर अलर्ट कर देते हो या प्रिपेयर्डनेस बनाए रखते हो या इन्फॉर्मेशन पब्लिक तक पहुंचा देते हो एंड पब्लिक का पार्टिसिपेशन अच्छा रहता है, तो आप बहुत ज्यादा लॉस को रिड्यूस कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जब 1999 का सुपर साइक्लोन आया था उड़ीसा में, तो इसी उड़ीसा में मोर देन 10,000 पीपल लॉस देयर लाइफ, बट इस बार साइक्लोन फानी जो आया जो उसी रेंज का साइक्लोन है, उसमें केवल 34 लोगों की डेथ हुई अभी तक, ओके। तो हम मानते हैं कि हर लाइफ इंपॉर्टेंट है, बट 10,000:34 काफी ज्यादा रिडक्शन हुआ है। तो ये दिखाता है कि किस तरीके से आप अलर्ट्स के साथ, प्रिपेयरनेस के साथ और पब्लिक पार्टिसिपेशन के साथ लॉस को बिल्कुल डिक्रीज कर सकते हो। इट विल ऑल्सो हाईलाइट दैट आफ्टर साइक्लोन चैलेंज बिफोर सेंटर स्टेट इज टू रीबिल्ड द इंफ्रास्ट्रक्चर। जो सबसे बड़ा चैलेंज रहेगा साइक्लोन के बाद वो रहेगा इंफ्रास्ट्रक्चर को दोबारा बनाना।
and center states should use the opportunity to upgrade the technology, achieve cost efficiencies and build resilience to extreme weather of all which can minimize future losses. तो अब जब नया इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा तो उसमें ये ध्यान देने वाली बात ये रहेगी कि उसकी एफिशिएंसी अच्छी रहे, रेजिलिएंट रहे, एक्सट्रीम वेदर कंडीशन को सह सके, क्योंकि जो जो उड़ीसा, आंध्र प्रदेश ये जैसे स्टेट्स हैं यहाँ पे हमेशा ये सब चीजें होती रहती, बहुत सारे साइक्लोन्स आते रहते हैं, हम सबको पता है ये चीज, है ना। एंड हमको ये भी कोशिश करनी चाहिए कि ग्लोबल हमको एनवायरमेंटल फंडिंग भी मिले, जो यूएन फ्रेमवर्क के अंदर जो ग्लोबल फंडिंग आती है उसके अंतर्गत हमको फंडिंग के बेनिफिट्स लेने चाहिए, है ना, क्योंकि हम हमारे स्टेट्स में बहुत ज्यादा ये सब होते रहते हैं और हमको बिल्कुल लेना चाहिए, इन फंड्स का इस्तेमाल करना चाहिए। एंड हमको आगे के लिए और ज्यादा प्रिपेयर्ड भी रहना चाहिए, पीरियोडिक ड्रिल्स करनी चाहिए, फंडिंग का प्रोग्राम करना चाहिए, साइक्लोनिक शेल्टर्स बनाने चाहिए, अर्ली वार्निंग सिस्टम को और ज्यादा मजबूत करना चाहिए, तभी हम और आगे इन जैसे साइक्लोन्स के थ्रू या कुछ भी ऐसा डिजास्टर होता है उनसे बच पाएंगे। दिस इज द लीड आर्टिकल। लीड आर्टिकल जो था वो राइट टू वर्क पे था, राइट टू, वेरी गुड आर्टिकल, इट वॉज अ वेरी ब्रिलियंट आर्टिकल। एंड दिस बिगैन बाय हाइलाइटिंग दैट समथिंग एज बेसिक एज राइट टू वर्क इन इंडिया इज कंसिडर्ड एज एन एस्पिरेशन। इंडिया में काम करना भी अपने आप में एक एस्पिरेशन माना जाता है, मतलब लोगों का सपना है कि उनको नौकरी मिल जाए। ये तो दूर की बात है कि अब हम आईएएस बनना चाहते हैं, हम कुछ भी पीसीएस ऑफिसर बनना चाहते हैं या फिर हम डॉक्टर इंजीनियर बन जाते हैं। अब कोई भी बंदा अगर आप पूछो कि आपका क्या एम है तो वो बोलता है सरकारी नौकरी। वो एग्जैक्ट आपको ये नहीं बोलेगा कि मुझे क्या चाहिए, वो बोलेगा कि एक सरकारी नौकरी चाहिए, कुछ भी चलेगा, उसमें प्यून क्लर्क सब कुछ चलेगा। तो लिटरली वही बात हो गई इंडिया में कि राइट टू वर्क को भी एक एस्पिरेशन माना जा रहा है कि काम मिल जाए। पहले क्या मिलेगा काम, किस लेवल का काम मिलेगा, वो आपके एजुकेशन की क्वालिटी से मैच करेगा या नहीं करेगा, ये बात की बात है। फर्स्ट यूनिट अ राइट टू, मतलब आपको काम चाहिए। दूसरी चीज यहाँ पे ऑथर ने बहुत प्यारी चीज हाईलाइट की है, वो है डिप्लोमा डिसीज। डिप्लोमा डिसीज का मतलब क्या होता है कि जब आपको काम नहीं मिलता है तो आप क्या करने लगते हो, यू स्टार्ट गैदरिंग डिग्रीज एंड डिप्लोमा। आप अलग अलग कोर्सेज में डिप्लोमा करने लगते हो, आप अलग अलग कोर्सेज में डिग्रीज करने लगते हो। सो दिस इज नोन एज डिप्लोमा डिसीज। और आप क्या करते हो, बहुत सारी डिग्रीज और डिप्लोमा इकट्ठा करके बैठ जाते हो, बस इस उम्मीद में कि आपको कोई ऐसी डिग्री या डिप्लोमा काम आ जाएगा जिससे कि आपको जॉब मिल जाएगी। जैसे कि अभी एमपी में असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकली तो 95% लोगों ने एमए कर डाला, है ना, तो 95% लोगों ने एमए कर डाला। अब कल एक नया आया है कि एमए के साथ पीएचडी भी जरूरी है, तो अब देखना 95% लोग पीएचडी भी कर डालेंगे, है ना। तो वो चीज है कि वी डोंट हैव एनी एम नाउ, जस्ट हम दौड़ दौड़ के डिप्लोमा डिग्री इकट्ठी कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारी कंट्री में अब जॉब्स बन ही नहीं रहे, जॉब्स ही नहीं क्रिएट हो रहे, तो क्या करेंगे आप। And they feel that the certificate or degrees does not mean what it did some time back. अब उनको जॉब नहीं मिल रहा तो उनको ये लग रहा है कि डिप्लोमा डिग्री किसी काम के नहीं, है ना, वो लगाना है ना कि ये दुनिया, ये महफिल मेरे काम की नहीं। तो उसी तरीके से उनको लगता है कि डिप्लोमा या डिग्री मेरे काम की नहीं, तो क्योंकि जॉब मिल ही नहीं रही है और आप डिग्रीज तो इकट्ठा कर रहे हो, आपका रजिस्टर, आपकी फाइल तो भरती जा रही है और लेकिन आपको जॉब नहीं मिल रहा है। फिर इनरोलमेंट हायर जो हो रहा है उसका मतलब ये नहीं कि यूथ्स आर एस्पिरेशनल, इट मींस दैट देयर इज अ लैक ऑफ जॉब। अगर आपकी कंट्री में बहुत ज्यादा हायर इनरोलमेंट हायर कोर्सेज में दिख रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि लोग बहुत ज्यादा समझदार हो गए हैं, पढ़ना चाहते हैं। इसका मतलब ये कि आपकी कंट्री में जॉब नहीं, इसलिए लोग, देखो हर व्यक्ति सवालों से बचना चाहता है, हर व्यक्ति अपने पड़ोसियों से, रिश्तेदारों से परेशान है। तो कुछ वो ना बोले सच्चा क्या करें, ये तो नहीं बोल सकते कि तैयारी कर रहा है, तो सच्चा बोल दो एमए कर रहा है, सच्चा बोल दो पीएचडी कर रहा है, फिर एमफिल कर रहा है, सब कुछ कर रहा है ना। तो ये सब चीजें उस कारण से भी होती हैं। अगली चीज ऑथर ने एक बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है, दैट इज देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन जॉब एंड वर्क। जॉब इज व्हाट समवन गिव्स यू एंड वर्क इज व्हाट यू डू। जॉब आपको कोई देता है लेकिन काम वो होता है जो आप खुद करते हो, है ना। एंड ऑटोमेशन के आने के बाद देयर हैज बीन अ डीस्किलिंग ऑफ पीपल। खुद आप सोचो कि आज कल के जो बच्चे हैं, जो बिल्कुल छोटे बच्चे हैं, उन्होंने मोबाइल इतना यूज कर लिया कि उनको खुद से मेहनत करने की जो आदत है वो चली जाती गई है। जैसे मैं अपने जमाने की बात करूं, अगर तो मुझे अगर 5th-6th class में कोई डाउट होता था, आई हैड टू सर्च द बुक्स, मुझे बुक्स में ढूंढना पड़ता था, हर चीज पूछनी पड़ती थी, टीचर से पूछनी पड़ती थी, घर वालों से पूछनी पड़ती थी, या बुक्स में ढूंढता था कि यार कहीं तो लिखा होगा। दूसरी दूसरी गाइड्स भी खरीदते थे अपन, दूसरी किताब रेफरेंस बुक खरीदते थे कि यार वहां मिलेगा, उस किताब में मिलेगा, उस किताब में मिलेगा। 11th-12th याद करिए तो अपन 10 किताबों में क्वेश्चन ढूंढते थे। बट आज का यूथ, आज का जो बच्चा है वो क्या करेगा, आज का बच्चा डायरेक्टली पिन पॉइंट वो क्वेश्चन गूगल में सर्च करेगा और उसको डायरेक्टली वो चीज आंसर मिल जाएगी। तो ये अच्छी बात है कि बुरी बात है, खुद सोचो, ये अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जब अपन वो एक्सरसाइज करते थे तो अपन एक क्वेश्चन ढूंढने के लिए कम से कम 20 क्वेश्चन और पढ़ते थे। बट आज के लोग क्या कर रहे हैं, जस्ट पिन पॉइंटेड एक चीज पढ़ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, उनको एग्जैक्टली वही चीज मिल रही है,
तो मेहनत करने की आदत, जो सर्च करने की आदत है वो बिल्कुल जाती जा रही है। ऐसा नहीं कि टाइम बच रहा है तो वो ज्यादा पढ़ रहे हैं, टाइम बच रहा है तो उसको गेम में यूटिलाइज कर रहे हैं, मूवीज देख रहे हैं कि यार हमारा टाइम बच गया इतना, हमने होमवर्क कर लिया, नाउ लेट्स वॉच मूवीज, लेट्स गो टू सम प्लेस, ये सब करें, और मेहनत करने की आदत जाती जा रही है। तो ये ऑटोमेशन जब से आया है ना, तो लोगों की, लोग डिस्किल हो रहे हैं और उनकी मेहनत करने की आदत जा रही है। एंड ऑथर कंक्लूड्स बाय हाइलाइटिंग दैट वर्क इज मोर देन अ मींस ऑफ लाइवलीहुड, और वर्क केवल लाइवलीहुड नहीं है, वो आपके अंदर की एक बहुत पॉजिटिव एनर्जी है, एक आपके अंदर की वो चीज है जो आपके अंदर सोशल और पॉलिटिकल स्किल्स को जगाती है, तो इसलिए वर्क बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वो सबको मिलना चाहिए। एंडलेस क्राइसिस, ये जो आर्टिकल ये वेनेजुएला के ऊपर है कि वेनेजुएला में निकोलस मदुरो जो है प्रेसिडेंट है, जुआन गियाडो जो है वो 3 बार फेल हो चुके हैं प्रेसिडेंट मदुरो को हटाने, मदुरो को हटाने के लिए, है ना। एंड गियाडो को जो सपोर्ट है किससे मिला हुआ है, वो यूएसए से सपोर्ट मिला हुआ है। इसके साथ साथ वेनेजुएला में बहुत सारी क्राइसिस भी चल रही है, फॉर एग्जाम्पल वहाँ पे हाइपर इन्फ्लेशन चल रहा है, वहाँ पे महंगाई बहुत ज्यादा है, जॉब्स नहीं है लोगों के पास, अब वहाँ ले ऑफ किए जा रहे हैं लोग, है ना। तो ये सारी चीजें हैं, इन्फ्लेशन जो है वो स्काई हाई 100% से ज्यादा इन्फ्लेशन हो गया है, फूड एंड मेडिसिन जो है वो कम हो गई है, मिलियंस हैव फ्लेड द कंट्री ओइंग टू इट्स इकोनॉमिक वूज, ये सारी चीजें हुई हैं। सोल्यूशन क्या है, इंस्टेड ऑफ फाइटिंग म्यूचुअल टॉक्स, लड़ाई करने की बजाय आपको म्यूचुअल टॉक्स में ज्यादा ध्यान देना चाहिए, डिफरेंसेस को रिजोल्व करने की कोशिश करनी चाहिए, एंड रिबिल्ड द इकोनॉमी एंड गवर्नेंस, रिबिल्ड द इकोनॉमी, टेकिंग फेयर ट्रेड इन दिल्ली। अब यहाँ बेसिकली बात चल रही है सेकंड मिनी मिनिस्ट्रियल मीट की ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ये दूसरी मिनी मिनिस्ट्रियल मीट है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, जो कहाँ पर होगी, न्यू दिल्ली में होगी 13 से 14 मई के बीच में, याद रखिएगा सेकंड मिनी मिनिस्ट्रियल मीट ऑफ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर होने वाली है, न्यू दिल्ली में होने वाली है 13 से 14 मई के बीच में। अब देखो ओवरऑल इट कुड बी अ प्रिपरेटरी मीटिंग फॉर 12th मिनिस्ट्रियल मीटिंग, जो WTO होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है उसकी जो सबसे बड़ी डिसीजन मेकिंग बॉडी है वो है मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, ओके ये याद रखिएगा, WTO की जो सबसे बड़ी बॉडी है, हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी, वो है मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस। अभी 11th मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुई थी 2018 में, कहां पे हुई थी, ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में हुई थी, ये याद रखिएगा। दूसरी चीज कि 2020 में जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होगी वो 12th मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस होगी, वो अस्ताना कजाकिस्तान में होगी, 2020 में जो 12th मिनिस्ट्रियल मीटिंग होगी वो कजाकिस्तान अस्ताना कजाकिस्तान में 2020 में होगी। उसके पहले ये मिनी मिनिस्ट्रियल मीट न्यू दिल्ली में होने वाली है जो कि प्रिपरेटरी हो सकती है, और ऑथर ने बोला कि 2018 का जो मिनी जो 2018 का 11th मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस था वो ब्यूनस आयर्स में हुआ था और वो फेल हो गया था ड्यू टू यूएस अपोजिशन, यूएस अपोजिशन कारण वो फेल हो गया था, यूएस ने रिफ्यूज कर दिया था ऑन रिडक्शन ऑफ सब्सिडीज, सब्सिडीज जो यूएसए देता है उसको रिड्यूस करने से उसने मना कर दिया था, जिसके कारण देखो डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्रीज के बीच में हमेशा लड़ाई चलती रही है, WTO में बहुत लड़ाई चली है, वही चीज आज भी चल रही है। इश्यूज कौन कौन से हो सकते हैं जो दिल्ली मीटिंग में उठाए जाएंगे, पहला है प्रोटेक्शनिस्ट मेजर, जो कंट्रीज क्या कर रही है अपनी अपने मार्केट को क्लोज करती जा रही है, फॉर एग्जांपल यूएसए बोल रहा है कि इंडिया से H-1B वीजा वाले कम आएंगे, यूएसए बोल रहा है कि हम चाइना के ऊपर टैरिफ लगाएंगे, यूएसए ने इंडिया के ऊपर बहुत सारे ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए हैं, GSP मना कर दिया है, दूसरी चीज वो मेक्सिको से आने वाले लोगों को मना कर देता है, ये प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स हैं। दूसरा डिजिटल ट्रेड के ऊपर डिस्कशन होगा, तीसरा फिशरीज के ऊपर होगा, सब्सिडीज के ऊपर होगा, एनवायरमेंट गुड्स के ऊपर होगा, स्टैंडर्डाइजेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सैनिटरी एंड फाइटोसैनिटरी मेजर्स हैं, ओके याद रखिएगा ये सारे डिस्कशन है। यूएसए बहुत ज्यादा सब्सिडी देता है, फॉर एग्जांपल डेवलप्ड कंट्रीज लगभग 300 to 325 billion सब्सिडी एनुअली प्रोवाइड करते हैं, विच इज मच मच हायर देन द डेवलपिंग कंट्रीज, और इसी के कारण जो डेवलपिंग कंट्रीज है वो अपोजिशन करती हैं, लेकिन वो डेवलप्ड कंट्रीज मान नहीं रही है, तो हो सकता है ये सारे इशूज भी उठाए जाएंगे। ओके सॉरी, सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेजेस, आगे की तरफ मूव करते हैं। वॉट वी नीड टूडे सोशल जस्टिस, ये जो ओपेड पेज का ये आर्टिकल है, ये डिफरेंस बिटवीन लेफ्ट पार्टीज एंड देयर आइडियोलॉजीज है, ये आर्टिकल क्या डिफेंस डिफेंड कर रहा है, लेफ्ट पार्टीज को और उनके आइडियोलॉजी को डिफेंड कर रहा है। ऑथर प्रेजेस बाय ऑथर स्टार्ट्स बाय प्रेजिंग द कार्ल मार्क्स एंड फ्रेडरिक एंगल्स, आप सबको पता है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, जो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो है वो कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिक एंगल्स ने ही लिखा है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड दे हैव प्रोपाउंडेड द थ्योरी ऑफ साइंटिफिक सोशलिज्म, तो साइंटिफिक सोशलिज्म के साइंटिफिक सोशलिज्म की जो थ्योरी है वो कार्ल मार्क्स एंड फ्रेडरिक एंगल्स ने ही स्टार्ट की थी, तो ये याद रखेगा। ऑथर सेज दैट द टाइम द
टाइम वी आर लिविंग इज कंसिडर्ड एज द टाइम ऑफ न्यू लिबरलिज्म. आज जिस समय में हम रह रहे हैं इस समय न्यू लिबरलिज्म का टाइम है. एंड ही हाइलाइट्स दैट द वर्स्ट विक्टिम्स आर द डिसएडवांटेज्ड सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी. जो वर्स्ट विक्टिम्स है वो डिसएडवांटेज्ड सेक्शन ऑफ सोसाइटी है. ऑथर सेज दैट ओपनिंग ऑफ द इकोनॉमी आफ्टर एलपीजी हैज लेड टू कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ इन फ्यूअर हैंड्स. जब से इकोनॉमी ओपन हुई है एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद, तब से जो वेल्थ है वो पूरी कुछ हाथों में कंसंट्रेट हो गई है. फॉर एग्जाम्पल 1% ऑफ द पॉपुलेशन होल्ड्स 51.5% ऑफ द इंडियाज वेल्थ. 1% पॉपुलेशन के पास 51.5% इंडिया की वेल्थ है. एंड ये इसके कारण क्या हो रहा है कि बहुत ज्यादा शिफ्ट ऑफ पावर हो रहा है. एंड क्रोनी कैपिटलिज्म, मतलब जब गवर्नमेंट जो है वो कैपिटलिस्ट के अकॉर्डिंग चलने लगे तो उसको क्रोनी कैपिटलिज्म कहते हैं. ये हो रहा है इस कंट्री में. ड्यू टू ओपनिंग ऑफ द इकोनॉमी हेल्थ एंड एजुकेशन सेक्टर जो है वो प्राइवेटाइज हो गए हैं. हेल्थ एंड एजुकेशन में बहुत ज्यादा प्राइवेटाइजेशन आगे देख रहे होंगे आप. 2014-15 में जहां 6.515% था एजुकेशन के लिए निकल रहा था, वो अब बजट का केवल 3.71% निकल रहा है. इसके अलावा और ज्यादा घटता जा रहा है. हेल्थ केयर में हम बहुत कम इन्वेस्ट कर रहे हैं. इंफ्रास्ट्रक्चर हम बिल्कुल नहीं बना रहे. पब्लिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना रहे, अपग्रेड नहीं कर रहे हैं. तो ये सारी चीजें जो हो रही हैं वो ऑथर का कहना है कि कैपिटलिज्म के कारण हो रही है. एंड वी कैन ओनली सेव आर कंट्री अगर हम इस कैपिटलिज्म को नो कह देते हैं और कोशिश करते हैं कि सोशल जस्टिस जो है वो गवर्नमेंट प्रोवाइड करे. दैट इज द ओनली सोल्यूशन रेमेडी ऑफ द प्रॉब्लम्स दैट वी फेस टुडे. तो सोशल जस्टिस इज द ओनली सोल्यूशन, ऐसा ऑथर का कहना है. एससी डिनाइज जजेस मेट बोवड़े. तो ये न्यूज इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हमको याद रखना है कि जो अभी चीफ जस्टिस रंजन गोगोई, इनके ऊपर जो सेक्सुअल हैरेसमेंट के एलिगेशंस लगे थे, उसके लिए 3 मेंबर इन हाउस कमेटी बनाई गई थी जिसके चेयरमैन थे एस ए बोवड़े और बाकी के जो 2 मेंबर थे वो इंदु मल्होत्रा एंड इंदिरा बनर्जी, 2 वुमेन मेंबर थी. तो ये याद रखिएगा, ये कमेटी का कंपोजिशन है. ये कमेटी कंपोजिशन जरूर याद रखिएगा, आपके दिमाग में रहेगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये. किम ओवरसॉ टेस्टिंग ऑफ टैक्टिकल वेपन्स. तो नॉर्थ कोरिया ने अभी स्ट्राइक ड्रिल की है. दे हैव कंडक्टेड स्ट्राइक ड्रिल विच इज अ वायोलेशन ऑफ यूएन रेजोल्यूशंस. ओके, तो यूएन रेजोल्यूशन का वायोलेशन करते हुए उन्होंने स्ट्राइक ड्रिल्स की है और बहुत सारी उन्होंने मिसाइल्स को टेस्ट किया है, फ्यूल बैलिस्टिक मिसाइल्स को टेस्ट किया है जो 500 किलोमीटर तक फ्लाई कर सकती है. एंड दे कैन पुट द एंटायर कोरियन पेनिनसुला विद इन इट्स रेंज, है ना. और यहाँ पे बेसिकली उनका जो एम था वो न्यूट्रलाइज करना था थर्ड मिसाइल डिफेंस सिस्टम को. थर्ड क्या है? THHAD आपको दिख रहा होगा. इट इज US एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम जो US ने डिप्लॉय कहाँ पे किया है? साउथ कोरिया में. तो US ने एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम डिप्लॉय किया है कहाँ पे? साउथ कोरिया में, जिसका नाम क्या है? थर्ड. ओके, तो याद रखेगा US एंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम इसका नाम है थर्ड. वो कहाँ पे डिप्लॉय किया गया है? साउथ कोरिया में किया गया है. तो उसके रिगार्डिंग ये स्ट्राइक ड्रिल की थी और ये UN रेजोल्यूशंस का जो है वो वायोलेशन है, याद रखेगा. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट पेजेस. इन स्मार्ट वेज टू इन्वेस्ट इन गोल्ड. अब गोल्ड में इन्वेस्ट करने के अलग अलग तरीके यहाँ बताए गए हैं, वो अपन देख लेते हैं बेसिकली. अब MMTC PAMP, पहला जो तरीका बताया जा रहा है वो MMTC PAMP है. याद रखिए, अगर आपसे यूपी से डायरेक्टली पूछता है MMTC PAMP क्या है तो ये आप डायरेक्टली बताएंगे. बेसिकली ये है एक जॉइंट वेंचर. MMTC PAMP इज अ जॉइंट वेंचर बिटवीन MMTC जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है. MMTC क्या है? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग है. और PAMP क्या है? ग्लोबल रिफाइनर इन गोल्ड है. याद रखिएगा, PAMP इज अ ग्लोबल रिफाइनर इन गोल्ड, MMTC इज अ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग. ये बेसिकली इनका एक डिजिटल प्लेटफॉर्म बनाते हैं. बेसिकली ये क्या करते हैं? दे ऑफर अ डिजिटल प्लेटफॉर्म टू बाय और सेल गोल्ड डायरेक्टली. ओके, याद रखिएगा, बाय एंड सेल गोल्ड डायरेक्टली फ्रॉम MMTC PAMP. तो इनका जो फॉर एग्जांपल यहाँ पे मोतीलाल ओसवाल का एक मी गोल्ड इज अ डिजिटल प्लेटफॉर्म. मी गोल्ड क्या है? इज अ डिजिटल प्लेटफॉर्म जहां पर आप बाय सेल कर सकते हैं. ओके, याद रखिएगा. अब देखो इसमें क्या होता है बेसिकली, MMTC PAMP बायज एन इक्विवेलेंट वैल्यू ऑफ हॉलमार्क्ड गोल्ड इन योर नेम. जब आप फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म पे गए, आपने बोला आपको 0.5 ग्राम गोल्ड खरीदना है, तो MMTC PAMP क्या करेगा? आपके नाम पे 0.5 ग्राम गोल्ड को हॉलमार्क कर देगा. इट विल बी हॉलमार्क्ड ऑन योर नेम. हॉलमार्क गोल्ड को, वो आपके नाम पे खरीद लेगा और स्टोर कर लेगा अपने वॉल्ट पे. MMTC PAMP क्या करेगा? आपके नाम पे उतना गोल्ड जितने आपने पेमेंट किया है वो उतना आपके नाम पे स्टोर कर लेगा. जब आप एग्जिट करने की सोचोगे तो वो गोल्ड फिर से सेल कर दिया जाएगा MMTC PAMP के थ्रू ही. और सेल करने के बाद आपको
उसका पैसा दे दिया जाएगा। ओके, मी गोल्ड तो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मी गोल्ड बता दिया डिजिटल प्लेटफॉर्म है, एमएमटीसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, पीएमपी क्या है बता दिया मैंने आपको, पीएमपी क्या है रिफाइनर है, और मी गोल्ड उनका डिजिटल प्लेटफॉर्म है, इसका यूज करके बाय सेल कर सकते हैं आप। इसमें गोल्ड को आप रिडीम कर सकते हैं फिजिकल फॉर्म में भी, लेकिन वो मल्टीपल ऑफ 1 ग्राम में होना चाहिए, मतलब 1 ग्राम से कम आप रिडीम नहीं कर सकते फिजिकल फॉर्म में। और जब आप करेंगे तो आपको डिलीवरी कर दी जाएगी वो चीज, वो गोल्ड आपको डिलीवर कर दिया जाएगा। दूसरा जो मेथड यहाँ पे बताया गया है वो है गोल्ड में इन्वेस्ट करने का, वो है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। ओके, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड, यहाँ पे कुछ एमएमटीसी पीएमपी के बारे में पहले और देख लेते हैं। मैक्सिमम पीरियड फॉर विच यू कैन स्टोर गोल्ड इन एमएमटीसी पीएमपी इज ओनली 5 ईयर्स। एमएमटीसी पीएमपी में गोल्ड स्टोर जब आप करेंगे तो केवल 5 साल के लिए मैक्सिमम पीरियड के लिए स्टोर होगा, और हर 18 महीने में आपको कुछ ट्रांजेक्शन भी करने पड़ेंगे, बाय सेल या रिडेम्पशन आपको करना पड़ेगा हर 18 महीने के अंदर, ताकि आप एक्टिव बने रहो उस अकाउंट में। तो याद रखेगा 5 साल के लिए मैक्सिमम स्टोर कर सकते हैं एमएमटीसी पीएमपी में, और हर 18 महीने में आपको उसमें कुछ कुछ एक्टिविटी दिखानी पड़ेगी, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम बात करते हैं दूसरा, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड बेसिकली इशू कौन करता है, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इशू करती है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इशू करती है, एंड एवरीवन एक्सेप्ट द एनआरआईज नॉन रेजिडेंट इंडियन दे कैन इन्वेस्ट, एवरीवन एक्सेप्ट द एनआरआईज, एनआरआईज के अलावा जो भी लोग हैं वो इन्वेस्ट कर सकते हैं, एंड इन्वेस्टमेंट इन दीज बॉन्ड्स कैन बी मेड थ्रू कैश अप टू 20,000 रुपीज। आप कैश के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं 20,000 रुपीज तक, या फिर चेक के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं, डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। एंड द बॉन्ड्स आर इशूड इन डिनोमिनेशंस ऑफ 1 ग्राम, 1 ग्राम के डिनोमिनेशन में इशू होते हैं, एंड मल्टीपल्स उनके मल्टीपल्स पे भी हो सकते हैं, एंड जो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट एक साल में आप कर सकते हैं वो 4 किलो तक कर सकते हैं, मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट एक साल में 4 किलो तक का ही कर सकते हैं। तो ये है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड। तो आई होप आपको क्लैरिटी आ गई होगी सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के तहत भी। इन्वेस्टमेंट टेन्योर जो होता है सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड का वो 8 साल होता है, लेकिन आप प्री मैच्योर एग्जिट ले सकते हो 5 साल पे। ओके, तो दैट इज अनदर फैक्ट। तीसरा जो मेथड यहाँ बताया वो है गोल्ड एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, दीज आर द अनदर वे कि गोल्ड ETF के थ्रू आप बाय एंड सेल कर सकते हो यूनिट्स थ्रू अ शेयर ब्रोकर। शेयर ब्रोकर के थ्रू जब आप ये चीज करते हो म्यूचुअल फंड मार्केट पे, तो वो कहलाता है, क्या कहलाता है वो, आपका एक्सचेंज ट्रेडेड फंड कहलाता है। यहाँ पे डेट वर्सेस हाइब्रिड फंड्स ये आप पढ़ लीजिएगा, दिस इज एक्सरसाइज व्हिच आई एम गिविंग यू, आपको डेट वर्सेस हाइब्रिड फंड्स यहाँ पे पढ़ लेना है। ओके, यहाँ पे देख लीजिएगा एक बार। स्पोर्ट्स सेक्शन में कुछ खास ऐसा न्यूज आया नहीं है जिसको अपन डील करें। सो दैट इज इट फॉर द डे फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक दैट वीडियो, प्लीज डू लाइक एंड सब्सक्राइब, कीप लविंग अस, कीप शेयरिंग अस, एंड कीप वॉचिंग गेम ऑफ थ्रोन्स एज वेल। यहाँ पे लिखा हुआ है गेम ऑफ थ्रोन्स, देखिए देख सकते हैं आप। सो दैट इज इट फॉर द डे, आई होप यू लाइक द वीडियो, कीप शेयरिंग अस, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।